सामान तो आ रहा है। काफी लग्जरी UIT RGPV के थर्ड ईयर के छात्र हैं सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से। आज हम आए हैं विजिट पर। बरसाना कॉलोनी नाम करके ये कॉलोनी है जहाँ हमारे विजिटर मिस दीक्षा मैम है। ये देखो ये हमारी मैम है। ये आज के ब्लॉग में हम आपको ये कॉलोनी दिखाएंगे। ये देखो इसका ये फ्रंट गेट है, ये मेन गेट दिख रहा है आपको। ये पीछे इसका बड़ा वाला पार्क है। ठीक है।